أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون مصلحین کی تائید کرنے والے کا قتل، یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ ایک شخص شہر کے دور کے ایک محلے سے بھاگا ہوا آیا اور اس نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہنا شروع کیا کہ اے میری قوم کے لوگوں، ان رسولوں کی بات مان لو، ان کے پیچھے چلو جو تم سے کوئی اجرت اور معاوضہ نہیں چاہتے اور وہ ہدایت پر قائم ہے اور آخر میں اس کی عبادت کیوں نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور تم سب کو اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے، کیا میں اس کو چھوڑ کر دوسرے معبود بناؤں؟ اگر وہ خدا رحمان میرے لیے تکلیف کا فیصلہ کر لے تو ان کی سفارش بھی میرے کچھ کام نہ آئے گی اور نہ وہ مجھے بچا سکیں گے اور اس وقت میں کھلی گمراہی میں ہوں گا. میں تمہارے پروردگار پر ایمان لاتا ہوں، میری سن لو، وہ اللہ کا مخلص بندہ قوم سے صاف صاف بات کر رہا تھا کہ اچانک اس پر قاتلانہ حملہ ہوا جس سے وہ جانبر نہ ہو سکا اور اسے اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ. اس کو شہادت کے بعد ہی جنت کے جو مناظر دکھائے گئے اور اس کی روح کا عالم بالا اور جنت میں جو استقبال ہوا ان کو دیکھ کر اس شہید نے کہا، کاش کہ میری قوم کے لوگوں کو معلوم ہوتا کہ میرے رب نے میری مغفرت فرما دی اور مجھے بڑے اعزاز سے نوازا. قوم پر عذاب کا دھماکہ. پھر اس کے بعد ہم نے اس کی قوم پر آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہم انہیں اتارنے والے تھے، بس ایک خوفناک دھماکہ ہوا اور وہ سب پیچھے ٹھنڈے پڑے تھے. پورا شہر لاشوں میں تبدیل ہو گیا. ہائے حسرت و افسوس، ہائے حسرت و افسوس ایسے بندوں پر جن کے پاس جو رسول بھی آتا ہے وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. کیا انہوں نے دیکھا نہیں تاریخ کے ان واقعات سے عبرت نہیں حاصل کی کہ ہم نے ان سے پہلے
कितनी नस्लों को हलाक किया जो इनके पास वापस आने वाली नहीं है, और ये सारे के सारे हमारे पास हाजिर किए जाएंगे। सूरह यासीन की ये आयत करीमा आयत नंबर 20 से आयत नंबर 32 तक पढ़ी गई हैं और उनका रवां तर्जमा पेश किया गया है। इन आयात का माकबल की आयात से गहरा ताल्लुक़ है, बल्कि एक ही सिलसिले की आयात करीमा हैं। अभी जिस वाक़े का तस्करा गुज़श्ता आयात में किया गया था, अल्लाह ताला ने ये इशारत फरमाया था कि हमने एक बस्ती में, एक इलाक़े में अपने दो रसूल भेजे, और फिर उसके बाद मज़ीद तक़वियत के लिए, तायीद के लिए, उनके तआवुन के लिए एक और रसूल भेजा। कल ये बात पूरी वजाहत के साथ बयान कर दी गई है कि इस सिलसिले में दो आरा हैं। आम तौर पर मुफस्सरीन ने यहाँ पर रसूलों को हज़रत ईसा के मुबल्लिगीन के माना में लिया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शहर अंताकिया की तरफ अपने दो कासिद भेजे और उसके बाद एक तीसरा कासिद भी भेजा। तो इस एतबार से यह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ से भेजे जाने वाले दाई थे, मुबल्लिग थे, और रसूल इनको कहा गया इस्तिलाही तौर पर नहीं बल्कि लुगवी तौर पर, कि रसूल वो होता है जो मुरसल होता है, और मुरसल वो होता है जो किसी की तरफ से भी भेजा जाता है। तो अब यहाँ पैगंबर की तरफ से जिनको भेजा गया और उसी काम के लिए भेजा गया जिस काम के लिए पैगंबर की बेइज्जत होती है, तो इस एतबार से उनके लिए भी लफ्ज़ रसूल इस्तेमाल किया गया। एक ये राय है, और इस राय के मुताबिक बहुत से मुफस्सरीन ने यहाँ पर इसी का तذکرہ किया है, लेकिन कल इस बात की वजाहत कर दी गई थी कि इस सिलसिले में जो तहकीकी बात है वो ये कि शहर अंताकिया के सिलसिले में ना तारीख़ी तौर पर ये साबित है, और ना इंजीलों में इसका तذکرہ है, और ना इंजील की शुरुआत में इसका तذکرہ है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने मुबल्लिगीन शहर अंताकिया भेजे, और उसके बाद जब उनकी बात नहीं मानी गई तो शहर अंताकिया को तबाह कर दिया गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी, जिन लोगों ने नहीं मानी, और सिर्फ ये कि नहीं मानी बल्कि उनको कत्ल करने का इरादा किया, और फिर हुकूमत की अदालत में उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दायर किया और उनके ख़िलाफ़ फांसी का फ़ैसला भी जारी करवा दिया। जिन लोगों ने इतने जरायम किए, जो इतने बड़े बदमाश थे, अल्लाह ताला की तरफ से उन पर तो अजाब आया नहीं, उनका ख़ात्मा तो हुआ नहीं। तो हज़रत ईसा के कासिदों के साथ ये वाक़या पेश आया कि वो बहैसियत मुबल्लिग के गए और किसी इलाक़े में उन्होंने बात की। हमेशा मुबल्लिगों, मुसलिहों के साथ तो ये होता रहा है, और इस उम्मत में भी मुसलसल आखिरी नबी की बेइज्जत के बाद जो भी इस दावत के हामिल रहे, जो मुसलिह रहे, उनके साथ भी वाक़यात इस तरह पेश आते रहे। लेकिन अल्लाह ताला की ये सुन्नत नहीं है कि ऐसे मुबल्लिगीन और ऐसे मुसलिहीन की बात न मानी जाए तो पूरी कौम को नेस्त व नाबूद कर दिया जाए। तो जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात को न मानने वालों और हज़रत ईसा को कत्ल करने का इरादा करने वालों पर अल्लाह का वो अज़ाब नहीं आया कि जहाँ हज़रत ईसा तबलीग का काम अंजाम दे रहे थे वहाँ के लोगों को तहस नहस कर दिया जाता, उनको फना कर दिया जाता, ये वाक़या नहीं पेश आया। शहर अल-क़ुद्स में यह वाक़या नहीं पेश आया, और ना आसपास के किसी शहर में यह वाक़या पेश आया। तो इसलिए ये बात कि अंताकिया हज़रत ईसा के मुबल्लिगीन गए और जब उनकी बात नहीं मानी गई, और एक शख्स जो उसी शहर का था जिसने उनकी दावत कबूल कर ली थी और वो उनका हामी बन गया था, जब उसने उनकी हिमायत में कौम के लोगों के सामने बात की और उनको दावत दी कि वो उनके पैगाम को कबूल कर ले, तो उसे शहीद कर दिया गया।
तो क्या उसको शहीद कर देने की वजह से ये सारा वाक़या पेश आया कि पूरी कौम को तहस नहस कर दिया गया? क़ुरान पाक में तो रसूलों का तذکرہ है कि जिनको बनी इसराइल ने, बनी इसराइल के जाबिरों ने, ज़ालिमों ने कत्ल किया, लेकिन वहाँ फिर इसका तذکرہ नहीं है कि उनकी पूरी कौम को तबाह कर दिया गया हो और नेस्तो नाबूद कर दिया गया हो, बल्कि बनी इसराइल को मौका दिया जाता रहा यहाँ तक कि आखिरी नबी की बेइज्जत हुई और फिर आखिरी नबी के साथ जो मामला बनी इसराइल ने किया, जो मामला यहूदियों ने किया वो मालूम है। जो भी सीरत से वाकिफ़ है वो जानता है कि मदीना मुनव्वरा में यहूदियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या मामलात किए और फिर नबी मजबूर हुए कि उनको मदीना मुनव्वरा से निकाल बाहर किया जाए और फिर खैबर में उनसे एक बड़ी जंग हुई। तो फिर भी यहूदी दुनिया में आबाद रहे और न सिर्फ आबाद रहे बल्कि तरक्की करते करते अब तो ये नौबत आई है कि इस वक्त यहूदियों का दुनिया पर गलबा है और यहूदियों के पास इख्तदार आला है, असल सुपर पावर उनकी है, अमेरिका उनके मातहत है, रूस उनके मातहत है, चाइना उनकी सुनता है, पूरा यूरोप उनका ग़ुलाम बना हुआ है। और जाहिर है कि जब उनका ये इख्तदार है तो अब जो उनकी कैफियत थी मदीना मुनव्वरा में नबी पाक अलैहिस्सलाम के दौर में, जब कुरान उतर रहा था और फरमाया गया था कि दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कना, यहूदियों के बारे में ये फरमाया गया था कि उन पर ज़िल्लत और बेचारगी की मार मार दी गई है, यही आयत करीमा अब इस दौर के मुसलमानों पर मुंतबिक हो रही है और आज से नहीं हो रही है। गौर कीजिए तो 20वीं सदी के आगाज़ से ये सूरत हाल है कि मुसलमान पीटे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं। खिलाफत उस्मानिया का ख़ात्मा हुआ और अरब तितर बितर हुए और उसके बाद उन पर बरतानवी साम्राज्य मुसल्लत हुआ या फ्रांसीसी साम्राज्य या इटालियन साम्राज्य उन पर मुसल्लत हुआ, लाखों मुसलमानों को उन्होंने ज़बह किया और वो उनके मुल्क के इख्तदार के मालिक बन बैठे। और उसी का ये तसलसल आज तक चल रहा है कि जब उन्हें सियासी तहरीकों के नतीजे में निकलना पड़ा तो उन्होंने अपना मुतबादल फराहम कर लिया और अपने पीछे ऐसी मुजरिम फौज छोड़ कर गए जो उनकी एजेंट है और ऐसी हुकूमत छोड़ कर गए जो उनकी एजेंट है, जिसका काम यही कि मुसलमानों को उठने न दे, किसी इस्लामी तहरीक को उभरने न दे, किसी इस्लामी जमात को काम करने न दे। यही वो अमल है जो 50-60-70 साल से आलम अरबी में जारी है और अब तो सब देख रहे हैं कि यहूदियों के इख्तदार आला और सुपर पावर को अब उन मुस्लिम मुल्कों ने भी तस्लीम कर लिया है कि जिनकी पहचान ये थी कि वो इस्लामी निज़ाम हुकूमत चला रहे हैं, जैसे जज़ीरतुल अरब में जो हुकूमत सऊदी हुकूमत के नाम से कायम है, इस वक्त जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो बता रही हैं कि अब उन्होंने भी यहूदियों के सामने घुटने टेक दिए हैं, सर झुका दिया है। वो जिस तरह से यहूदियों के साथ मिलकर इस्लाम के ख़िलाफ़ और इस्लामी तंजीमों और जमातों के ख़िलाफ़ साजिश करते रहे और उनको कुचलते रहे, ये तो मालूम है। जब से हुकूमत कायम हुई तो ये अमल चलता रहा किसी न किसी शक्ल में और उसी के साथ साथ वो फ्राड भी चलता रहा, वो दजल भी चलता रहा कि गोया इस्लामी जमातों तंजीमों की किफ़ालत भी हो रही है और मदद भी हो रही है। एक दोहरा ऐसा अमल जो असलन दजल व फरेब का अमल था वो चलता रहा। तो आज दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कना आयत करीमा मुसलमानों पर मुंतबिक हो चुकी है कि ज़िल्लत और बेचारगी की मार मुसलमानों पर मार दी गई है। उनके पास इख्तियार आला नहीं है, उनके पास असल इख्तदार नहीं है, उनको झुका दिया गया है, उनको ज़ेर कर दिया गया है, वो ताबे फरमान है। और जो इबलीस की मजलिस शूरा है जिसका दफ्तर न्यूयॉर्क में है, सब के सब उसके मेंबर हैं। अब ये उनकी मेंबरी जबरी हो या इख्तियारी हो, खुशी से हो या नागवारी से हो, इसे वो जाने, लेकिन हम जो बात जानते हैं वो ये है कि ये इख्तियारी और रजामंदी की इताअत है। ये इबलीस की वजह से शूरा की मेंबरशिप
अपनी पसंद से की गई है, और क्योंकि जो हुकूमतें मौजूद हैं ये दर हकीकत उसी निज़ाम के ताबे हैं और उसी निज़ाम की एजेंसियां हैं जो आलम इस्लाम में कायम है। तो अब बहरहाल अल्लाह ताला की तरफ से ढील जो दी गई बनी इसराइल को, जो कातिल है अम्बिया के, क़ुरान ये कहता है कि वो अम्बिया को कत्ल करते रहे, उस ढील का ये आलम है कि हज़ारों साल गुजर गए, कम से कम आप ये तो कह ही सकते हैं कि ईसा से पहले 1500 साल का अरसा गुज़रा है, और फिर अब 1500 साल तो 3000 साल का अरसा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद से गुज़र चुका है, और 3000 सालों के अंदर वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ मकामात पर उन पर अजाब आता रहा है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त वो दुनिया पर काबिज़ हो चुके हैं, और ये कब्ज़ा सियासी भी है और अस्करी भी है और माशी भी है और तकनीकी भी है और साइंसी भी है, इस तरह का इख्तदार उनको हासिल हुआ है, जो ज़ाहिर है कि दज्जाल की आमद की तैयारी है। तो मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि जिन लोगों ने ये कहा कि हज़रत ईसा के ये मुबल्लिगीन थे जो अंताकिया शहर गए और इनकी बात नहीं मानी गई और जिसने इनकी हिमायत की उसको शहीद कर दिया गया, तो खुदावंद कुद्दूस ने ऐसा अज़ाब नाजिल फरमाया कि पूरी कौम नेस्त व नाबूद हो गई। अब जिनकी ये सूरत हाल नहीं थी और जो न कातिल थे और न वो उनके मुकाबिल में थे, उन सबको इस अजाब में लपेट लिया गया। ये जो तस्वीर है, ये तस्वीर तारीख से साबित नहीं है और इंजीलों से साबित नहीं है और इंजीलों की शुरुआत से साबित नहीं है, इसलिए बहरहाल कहीं ना कहीं से ये किस्सा दरामद कर लिया गया। लिहाजा जो दूसरी बात है कि ये किसी भी शहर का वाकया है जहाँ अल्लाह की तरफ से रसूल भेजे गए, पैगंबर भेजे गए, हम रसूल के माने रसूल ही करें, कुरान में जो रसूल के माने हैं हर जगह जहाँ कुरान में रसूल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है तो वो पैगंबर के माना में इस्तेमाल किया गया है, तो ज़रूरत ही नहीं है कि हम उस माने से हटाकर इसको मुबल्लिग के माने में लें या नबी के फरिश्तादा के माने में लें, हम इसको उसी माना में लें। अगरचे ये मामूल नहीं रहा है कि एक वक्त में एक ही जगह तीन तीन अम्बिया हों, तीन तीन पैगंबर हों, लेकिन एक दौर में अलग अलग इलाक़ों में तो मुतअद्दिद पैगंबर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला एक इस्तिस्नाई वाक़या बयान फरमा रहा है कि दो पैगंबर भेजे, फिर उन दो की मदद के लिए एक तीसरे पैगंबर को भेजा गया। तो बिल्कुल ये एक ऐसा वाक़या है जिसकी और मिसाल हमारे सामने तारीख़ इंसानी में क़ुरान में नहीं पेश की गई, बाइबल में भी नहीं पेश की गई, इसलिए बहरहाल एक इस्तिस्नाई मिसाल है। और ताज्जुब की बात है कि मुफस्सरीन की सारी जद्दोजहद के बाद न सही शहर का पता चल सका, न रसूलों के नामों का पता चल सका, और जहाँ तक ताल्लुक़ है उस शख़्स का कि जो हिमायत के लिए आया शहर के किसी किनारे से, वो भागा हुआ आया, जब उसको मालूम हुआ कि इन पैगंबरों को न सिर्फ ये कि झुठलाया गया है बल्कि इन पैगंबरों पर हाथ उठाने की कोशिश हो रही है और इन पर वार करने का इरादा किया जा रहा है, जब उसको ये बात मालूम हुई तो वो क्योंकि मोमिन था, उन पर ईमान ला चुका था, इसलिए वो भागा हुआ आया और उसने ये सोचा कि अब मुझे इस वक्त खुल कर ये बात कह देनी चाहिए कि मैं मोमिन हूँ, मैंने इस्लाम कबूल किया है, मैं इन्हें मानता हूँ, और मैं कौम के लोगों आपको भी खुल कर दावत देता हूँ कि आप इनकी बात मान लीजिए, इनकी रिसालत को तस्लीम कर लीजिए, इसी में आपके लिए आफियत है और अल्लाह को माने बग़ैर चारे कार नहीं है, वही क़ादर मुतलक है, वो खालिक है इस कायनात का, तो उसको माने और उसके पैगंबरों को माने और ये हिदायत पर कायम है, हिदायत की दावत देने आए हैं और इन्हें आपकी किसी भी मादी चीज़ की कोई हाजत नहीं है, या आपसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहे हैं, आपसे ये किसी जाह के तलबगार नहीं है,
और किसी तरह के माली फ़ायदे के मुंतज़िर नहीं, ये तो बिल्कुल बेगरज है, मुखलिस हैं और सिर्फ़ हिदायत आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो जो शख्स ये बात कह रहा था उसका नाम हमारे मुफस्सरीन के यहाँ ज़िक्र किया गया है कि वो हबीब नामी एक शख्स था। बहरहाल ये बात कितनी काबिल एतबार है और कितनी नहीं है इस सिलसिले में कुछ कहना मुश्किल है, अगरचे बहरहाल जो रिवायतें नकल की हैं ख़ासतौर पर मोहम्मद इब्ने इसहाक ने, जो बड़े सीरत निगार हैं, उन्होंने हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास और हज़रत काब अहबार और वहब इब्न मुनब्बे के हवाले से ये रिवायत ज़िक्र की है, जिससे ये बात तो मालूम होती है कि इसराइली रिवायत है। काब अहबार के ज़रिए से इसराइली रिवायात मुंतकिल हुई, वहब इब्न मुनब्बे के ज़रिए मुंतकिल हुई और इब्ने अब्बास तक पहुँची और उन से आगे बढ़ी और जनाब अबू हुरैरा तक पहुँची और उनसे आगे बढ़ी और ऐसा भी हुआ कि उनकी तरफ मंसूब कर दी गई और उनकी सनदें सही नहीं हैं। तो इसलिए ये कतई बात नहीं है कि उसका नाम हबीब हो, लेकिन क्योंकि कुरान पाक जिस रहनुमाई के लिए आया है उस रहनुमाई के लिए इसकी ज़रूरत नहीं है कि अशख़ास के नाम हो, जगहों के नाम हो और तारीख़ में सिनीन का तस्करा हो और महीनों का और दिनों का। ये कुरान का असल मौजू नहीं है, क्योंकि वो एक तारीख़ की किताब नहीं है, वो तो असलन एक किताब हिदायत है। इसलिए जहाँ तक हिदायत का ताल्लुक़ है, कुरान सारी तवज्जो उस पर मरकूज़ करता है जिस बात से रहनुमाई हासिल होनी है, जिसमें एक सबक है, जिसमें इबरत पोशीदा है, कुरान उसको दिखाता है, उसकी तरफ मुतवज्जे करता है। इसलिए बहुत से ऐसे मकामात हैं जो तशना हैं इस माना में कि वहाँ कतई तारीख़ी हवाले नहीं हैं और हम किसी मुस्तनद और मुत्तफ़क अलैह तारीख़ से उनके बारे में नहीं बता सकते हैं। उन्हीं में से ये वाक़या भी है जो सूरह यासीन में बयान किया गया है कि इस सिलसिले में हमारे पास मुस्तनद तारीख़ी हवाले मौजूद नहीं हैं और हम बस इसकी हिदायत के पहलू पर सारी तवज्जो मरकूज़ करना चाहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से ये इंतज़ाम हुआ कि जैसे अल्लाह ताला ने एक रसूल भेजा, दूसरा भेजा, तीसरा भेजा, तक़वियत के लिए ही भेजा गया कि बात ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा मुदल्लल हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सामने मुतअद्दिद पैगंबरों के ज़रिए से सामने आए, तो उसको मानना आसान हो, कबूल करना आसान हो। लेकिन जो ज़िद्दी होते हैं, हठधर्म होते हैं, वो किसी दलील को नहीं देखते हैं, वो इस पर गौर ही नहीं करते हैं कि जो शख्स बात कर रहा है कितना सच्चा है और ये बेगरज़ है। उनके यहाँ ये सब चीज़ें नहीं हैं, वो तो जो अपना नज़रिया रखते हैं और जो उनके यहाँ सिलसिला चला आ रहा है, जो रिवाज चला आ रहा है या रस्म चली आ रही है या बेजा नज़रिया चला आ रहा है, वो उस पर जमते हैं, अड़ते हैं, मरते हैं, लड़ते हैं, भिड़ते हैं और किसी सच्चाई को कबूल करने के लिए अपने दिमाग के दरवाजे खोलते ही नहीं हैं। जो ऐसे लोग होते हैं जिनका ये मिजाज होता है, और आवाम में तो आम तौर पर यह बात होती है, और जब खवास भी मिसल आवाम हो जाते हैं और उलमा भी अधूरे उलमा होते हैं, तो उनकी भी हालत यही होती है कि वो किसी दलील पर संजीदगी से गौर नहीं करते हैं, बल्कि जो बात भी उनके यहाँ है उस पर अड़ते हैं और दूसरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते। ये एक बहुत ख़तरनाक बीमारी होती है, जब किसी कौम को लग जाती है तो उस कौम को खा जाती है। यहाँ एक शख्स आता है और वो आकर कौम के लोगों को मुखातब करके कहता है इत्तबिउल मुरसलीन, ये जो पैगंबर है इनकी बात मान लो, ये तुमसे किसी अजर के तालिब नहीं है, ये तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहे हैं, ये हिदायत याफ्ता हैं और तुम्हें हिदायत दे रहे हैं। और जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मैं उस अल्लाह की बंदगी क्यों न करूँ जो खालिक है, मेरा खालिक है और सबका खालिक है, और उसी की तरफ मुझको और तुम सबको जाना है। मैं उसके अलावा दूसरे खुदाओं को नहीं मानता हूँ,
मैं इस बात पर यकीन रखता हूँ कि वो रहमान है, वो मेहरबान है, करम फरमा है, और अगर वो तय कर ले कि मुझे नुकसान पहुँचना है तो कोई उस नुकसान को टाल नहीं सकता, और वो तय फरमा ले कि मुझे फ़ायदा पहुँचना है, कोई उस फ़ायदे को रोक नहीं सकता। इसलिए मैं तो उस पर यकीन रखता हूँ और आपसे भी कहता हूँ कि आप भी बात मान लें। इसी में आपके लिए नेकी है, तकवा है, नजात है। और अगर बात नहीं मानते हैं तो आप इसके गवाह रहें कि मैं मानता हूँ, मैं मोमिन हूँ, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, डंके की चोट पर आपके सामने कह रहा हूँ। जिस वक्त वो शख्स जो उन्हीं की कौम के था, उन्हीं की कौम का एक फ़र्द था जो सामने थे, उसने जब इस तरह खुल कर बात की तो इन तीन रसूलों पर तो वो चढ़ाई नहीं कर सके, लेकिन उसको बर्दाश्त नहीं किया और उसको नेजा मार दिया, उसके खून के फव्वारे छूटे, वो शहीद हुआ, वो तड़प के गिर गया। लेकिन जिस वक्त वो गिरा और वो रुखसत हुआ तो उसकी रूह को जो मनाजिर दिखाए गए, ये जिस्म जो है ये तो एक मरकब है, सवारी है, ये सवारी तो बहरहाल छोड़ देना, एक दिन आना है कि रूह जुदा हो जाएगी, जिस्म अलग हो जाएगा। जिस्म को तो जो हिंदू हैं जला देते हैं, मुसलमान दफना देते हैं, और कुछ पारसी जो है उसको ऐसी जगह डाल देते हैं कि जहाँ चील कौवे परिंदे उसको खा जाएं। तो इस जिस्म का तो ये हश्र होता है, और करीब तरीन लोग जो इस जिस्म की फ़िक्र कर रहे हैं बचपन से, वो माँ बाप जो बच्चे के जिस्म की फ़िक्र कर रहे हैं, उसकी इस सेहत की फ़िक्र कर रहे हैं, और जिस्म को एक से एक अच्छे कपड़े पहना रहे हैं, उसके जूतों की फ़िक्र कर रहे हैं, उसकी टोपी की फ़िक्र कर रहे हैं, और उसके लिए उम्दा से उम्दा लिबास ला रहे हैं और ईद के जोड़े बना रहे हैं, यही लोग होंगे, कितने अजीज़ हों, बहरहाल एक वक्त आएगा कि वो जिस्म को दफना देंगे। और दूसरे अफराद के लिए, हिंदुओं के लिए, एक वक्त आएगा कि वो इसे आग के हवाले कर देंगे। अपने अपने अकीदे हैं, अपने अपने नज़रिए हैं, लेकिन इस जिस्म का ये हश्र होना है। तो क्या ये दुनिया जो है जिसमें एक इंसान पला बढ़ा और इस दुनिया में उसने आज़ादाना ज़िंदगी गुजारी, वो किसी पर जुल्म करता रहा, किसी का हक मारता रहा, तो ये ऐसा संसार है जिसका हाकिम फ़िक्र नहीं करता, कोई जालिम हो तो करता रहे जुल्म, कोई मजलूम हो तो तड़पता रहे, सिसकता रहे, क्या उसके यहाँ अदल नहीं है, क्या उसके यहाँ इंसाफ नहीं, क्या ऐसा खुदा है? ज़ाहिर है कि ऐसे खुदा को हम नहीं मानते, हम उस खुदा को मानते हैं जो आदिल है, जो मुनसिफ है, जो रहमान है, और जिसने पैदा किया है इसलिए कि लोग उसकी बंदगी करें, उसके निज़ाम पर चलें, और ये कह दिया है कि जो बात मानेगा मेरे पैगंबरों की मैं उसे नजात दूंगा, जन्नत में ले जाऊंगा, जो नहीं मानेगा उसको जहन्नम में झोंक दूंगा, सज़ा दूंगा, जिसने साफ साफ बयान कर दिया और अपनी तमाम किताबों में बयान कर दिया। और कौमों के पास जो किताबें हैं उनकी, जिनके बारे में ये दावा हम नहीं कर सकते कि वो आसमानी हैं कि नहीं, यही बात दूसरी कौमों के पास जो किताबें हैं उसमें भी लिखी हुई, ये बातें वेदों में भी लिखी हुई हैं, ये गीता में भी लिखी हुई है, हर जगह ये बात है कि जो बुराई करेगा उसको बुरा नतीजा मिलेगा, जो अच्छाई करेगा उसको अच्छाई मिलेगी। तो ये अदल व इंसाफ का तकाजा है, और मालिक अल्लाह ईश्वर अदल व इंसाफ वाला है, वो मुनसिफ है, वो जालिम नहीं। तो बहरहाल ये जिस्म जो है, अगर इस जिस्म की वो हैसियत होती कि इसको बका हासिल हो तो इसे कोई फिर मार नहीं सकता था, ये ख़त्म नहीं होना चाहिए था, इसको बाकी रहना चाहिए था ताकि जो भी जजा हो सज़ा हो वो इसी जिस्म के साथ हो। लेकिन सब जानते हैं कि इस जिस्म को कोई जला रहा है, कोई दफना रहा है, मिट्टी को खिला रहा है, जिस्म को ख़त्म किया जा रहा है, जिस्म जो है राख बन रहा है या बुरादा बन रहा है या मिट्टी बन रहा है। तो अब फिर उसके बाद वो क्या चीज़ है कि जिसका ताल्लुक़ है जजा से और सज़ा से और नतायज से? वो असलन इंसान की रूह है, उस रूह को फिर एक मरतबा जिस्म दिया जाएगा।
हम ये यकीन रखते हैं। और किसी के यहाँ यह है कि उस रूह को कोई भी शक्ल दे दी जाएगी, किसी जानवर में तब्दील कर दिया जाएगा और इंसान का ये ढांचा बदल जाएगा, जैसा अमल होगा वैसे ही फिर वो दूसरे ढांचे में सामने आ जाएगा। एक ये नज़रिया है, एक नज़रिया ये है कि ये रूह है और यही असल है और इसके साथ मरने के बाद ही से जजा व सज़ा के मामलात होते रहते हैं और फिर जब आलम महशर बरपा होगा तो इसको जिस्म दिया जाएगा, फिर वो जिस्म होगा जिसके बारे में अल्लाह के फ़ैसले नाफिज होंगे। लेकिन अब यहाँ ये फरमाया जा रहा है कि इस इंसान को जो पैगंबरों की हिमायत के लिए सामने आया और इसने कलमे हक कहा, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जालिम हाकिम के सामने जो कलमे हक कहे और वो उसे शहीद कर दे वो सैयदुश्शुहदा है, वो शहीदों का सरदार है। हज़रत हमज़ा जिनको सैयदुश्शुहदा कहा गया वो उनके साथ होगा, उसका ये मकाम है। जो लोग हाकिमों के जुल्म की तारीफ़ करते हैं या जुल्म का साथ देते हैं या जुल्म पर खामोश रहते हैं, अलग अलग दर्जात के एतबार से ये सब मुजरिम लोग हैं। तारीफ़ उसकी की गई है जो जुल्म का मुकाबला करे और हाकिम का मुकाबला करे, यहाँ तक कि अगर वो शहीद कर दिया जाए तो वो सैयदुश्शुहदा कहा गया है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो जालिम हुक्मरानों के खादिम बनते हैं, उनके तनख्वाहदार बनते हैं, उनके चेले चपाटे बनते हैं, उनके तलवे चाटते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं और उनकी तारीफ़ की दावत देते हैं और ये कि उनकी इताअत करनी है, तो फिर अगर उनकी इताअत का हुक्म है तो फिर इसका मकाम ये कैसे हो गया जो उनकी बात नहीं मानता और मुँह पर उनके ख़िलाफ़ बात करता है और उसको सैयदुश्शुहदा का मकाम अता किया जा रहा है। ये दो हदीसें क्या मुतज़ाद हैं? क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम मुतज़ाद बातें इरशाद फरमाते थे? कहाँ गई इनकी अक्लें, कहाँ गई इनकी समझ? वो बात उन लोगों के बारे में है जो बरहक हुक्काम हो, खलीफ़ा राशिद हो और अदल व इंसाफ के साथ कर रहे, उनकी इताअत का हुक्म है, उसकी इताअत का हुक्म नहीं है कि जो मुजरिम हो, जो शरीयत पर अमल ना करे, जो शरीयत को मनसूख कर दे, उसकी इताअत का हुक्म कहीं नहीं है। जहाँ पर भी हदीस में इताअत की बात फरमाई गई है और जहाँ किसी जुल्म का जिक्र भी किया गया तो वो एक जो आदमी ये समझ रहा है मैं मजलूम हूँ, यानी इनफरादी नौइयत की बात वो समझ रहा है, लेकिन अगर मालूम है कि ये जालिम है, ये मुजरिम है, ख़ताकार है, बेदीन है, तो फिर उसके ख़िलाफ़ बगावत होनी चाहिए और उसको ज़ेर करना चाहिए, उसको माजूल करना चाहिए। तो जो भी आगे बढ़कर उसके ख़िलाफ़ बोलेगा सबसे बड़ा मर्तबा उसी का होगा। यहाँ सूरह यासीन में ये बात फरमाई जा रही है ताकि सुन लें वो मौलवी, सुन लें वो उलमा, हुकूमत के मुफ्ती, हुकूमत के काजी, हुकूमत के तनख्वाहदार और हुकूमत के चेले सुन लें कि क्या मकाम दिया जा रहा है इस सूरह में, जो जिसके बारे में हुक्म है कि जिसका इंतकाल हो रहा है उसके सामने पढ़ो ताकि हुज्जत कायम हो जाए। फरमाया गया कि जब इसको शहीद कर दिया गया, अल्लाह की तरफ से फौरन हुक्म हुआ जा जन्नत में जा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शहीद के खून के कतरे के ज़मीन पर गिरने से पहले उसकी मग़फ़रत हो जाती है, उसको जन्नत नसीब होती है, यानी उसकी रूह आलम बाला में जन्नत में मुंतकिल कर दी जाती है। फरमाया गया हदीस में कि जो शुहदा होते हैं उनकी रूहों को जन्नत के परिंदों में दाखिल कर दिया जाता है, जहाँ चाहो उड़ते रहो, ये मकाम दिया जाता है। इसीलिए कुरान में फरमाया गया है कि जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो उनको मुर्दा मत कहो। जो लोग उनको मुर्दा कहें वो खुद मुर्दा हैं, वो खुद बड़े गंदे और नापाक लोग हैं। तो इस बंदे से तो ये कह दिया गया। अब इस बंदे का हाल देखिए, क्योंकि ये तो हिदायत की फ़िक्र में था, चाहता था मेरी कौम के लोग मान लें, हक तस्लीम कर लें, अंबिया को मत झुटलाएं, गलत मौक़िफ़ ना इख्तियार करें। तो वो अब आलम बाला मुंतकिल हो गया है, उसकी रूह आज़ाद हो गई है, उसने पैरान छोड़ दिया है, मरकब छोड़ दिया है, सवारी यहीं छोड़ दी जो यहीं रहेगी, अब उसकी परवाज़ है। और वो क्या कह रहा है,
अल्लाह मियाँ ने नकल कर दिया सूरह यासीन में कि सुन लें कि जो लोग इस दुनिया में कुर्बान होते हैं अल्लाह की खातिर वो क्या कहते हैं, या लैता कौमी यालमून, काश के मेरी कौम को मालूम हो जाता, बिमा गफर ली रब्बी, कि मेरे परवरदिगार ने किस वजह से मेरी मग़फ़िरत फरमा दी, वजअलनी मिनल मुकरमीन, और मुझे बड़ा एज़ाज़ अता फरमाया, अल्लाह ने जो मुझे इज़्ज़त दी है काश के मालूम हो जाए इनको, तो ये भी फिर इसी रास्ते पर चलेंगे कि हमें भी शहीद होना है, हमें भी कुर्बानी देना है, हमें भी जालिमों का मुकाबला करना है, हमें भी उनके सामने हक की बात कहनी, काश के इनको मालूम हो जाए ये जो मुर्दे हैं इनकी रूहें सड़े हुए जिस्म के अंदर हैं, अगर इन्हें मालूम हो जाए तो इनका मौक़िफ़ बदल जाएगा। ये सुनाया गया सूरह यासीन में, सुन लें जो सूरह यासीन पढ़ते हैं अहतमाम भी करते हैं और सूरह यासीन का ख़त्म कराते हैं वगैरह वगैरह, वो इन हकायक़ को अच्छी तरह से याद रखें और इन हकायक़ पर ईमान लाएं, और इसीलिए कुरान पाक की आयात को तर्जमे के साथ पढ़ें और दर्स कुरान सुनें ताकि उन पर हकीकतें मुनकशिफ हों। तो बहरहाल ये तो अल्लाह ने फरमाया कि पैगंबरों ने अपनी बात कही, कौम ने झुटलाया, एक शख्स आया उसी कौम का जिसने खुलकर उन पैगंबरों की हिमायत की और हिमायत करने पर उसको शहीद कर दिया गया, तो उसकी शहादत के नतीजे में उसको अल्लाह के यहाँ बुलंदतरीन मर्तबा अता किया गया, उसका एज़ाज़ फरमाया गया, उसको मग़फ़िरत से नवाज दिया गया, और उसने जो मैसेज दिया जो उस वक्त उसकी रूह का मैसेज है वो अल्लाह ने मुंतकिल कर दिया कुरान में ताकि क़यामत तक पढ़ा जाता रहे। एक आदमी का मैसेज, पैगंबरों का जो मैसेज है वो तो कुरान में ज़िक्र किया ही गया है, ये पैगंबरों की हिमायत करने वाला एक आम आदमी अल्लाह ने उसको भी दवाम अता कर दिया कि अब उसकी बात कुरान में पढ़ी जा रही है, सूरह यासीन में पढ़ी जा रही है कि उसने ये बात कही थी। ये तो उसके साथ हुआ, वो कौम जिसने पैगंबरों को झुठलाया, जिनके जिसने उनकी बात ठुकरा दी, जिसने उनका मजाक उड़ाया, और जो बात मानने के लिए तैयार नहीं होते हर दौर के वो मुजरिम, जो हकायक़ को तस्लीम नहीं करते, बुराई करते हैं और ढीठ रहते हैं, हठधर्मी दिखाते हैं, कितना ही उनके सामने हकायक़ पेश कर दिए जाएं। पहले तो पैगंबर बराए रास्त अल्लाह की वही पेश करता था, आज के दौर में कुरान पेश किया जाएगा, हुजूर की हदीसें पेश की जाएंगी, और ऐसे ही होगा वो जैसे कोई पैगंबर बात पेश कर रहा है। अब जो लोग कुरान की सही बात नहीं मानेंगे और हुजूर की सही हदीस कबूल नहीं करेंगे और ज़िद करेंगे और हठधर्मी दिखाएंगे और इनाद का रवैया अख्तियार करेंगे और झुठलाएंगे और मजाक उड़ाएंगे, उनका क्या हश्र होना है सुन ले। अल्लाह ने फरमाया कि हमने उस कौम पर आसमान से कोई लश्कर नहीं उतारा कि अब इनसे जंग करो, हमने कोई फौज वहां नहीं बुलाई, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, हमारे यहाँ तो कुन फयकूनी फैसले होते हैं, हुक्म हुआ कि ये हो जा, हो गया, बस एक धमाका हुआ, जलजले का धमाका था या वो कौन सा धमाका था, फरमाया कि एक धमाका हुआ और सब ठंडे पड़े थे, वही जो उबल रहे थे, चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, हंसी ठट्ठा कर रहे थे, कह कहे उड़ा रहे थे, मजाक कर रहे थे और पैगंबर का इस्तेहज़ा कर रहे थे, और जिन्होंने पैगंबर की हिमायत करने वाले को अभी शहीद किया था, ये गुंडे, ये ओबाश, ये लिंचिंग करने वाले, ये लुटेरे, फरमाया कि एक धमाके में सब ढेर थे, ठंडे हो गए, अब लाशें पड़ी हुई थी। हाय, फरमाया अफसोस बंदों पर, अफसोस इन बंदों पर, कोई रसूल आता है तो ये झुठलाते हैं, मजाक उड़ाते हैं, तो जब तक रसूल आ रहे थे उस वक्त जिन लोगों ने ये रवैया अख्तियार किया उनका ये अंजाम हुआ, अब आखिरी नबी की आमद के बाद उलमाए रब्बानी का काम है, अब मुस्लिहीन मुजद्दीदीन की जिम्मेदारी है कि वो कुरान को बरमला पेश करें, वह हदीस नबवी पेश करें, वह हक को पेश करें,
जो लोग नहीं मानेंगे और हठधर्मियाँ करेंगे और कहेंगे हमारे बाप दादे ये कहते आए, हमारे मुल्ले सुल्ले ये कहते आए, हमारे अहबार और रहबान ये कहते आए, जो ये सब करेंगे, तावीलें करेंगे और हक बात को ठुकराएंगे, जो सच्ची होगी और सही दलाइल पर मबनी होगी, जो नहीं मानेंगे अल्लाह ताला उनका भी अंजाम देर सवेर इसी तरह का फरमाएगा, इनफरादी तौर पर हो या इज्तिमाई तौर पर हो। और जाहिर है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मेरी उम्मत को उस तरह नहीं हलाक किया जाएगा जैसे कौम आद को किया गया, कौम समूद को किया गया, बल्कि इस उम्मत को तो क़यामत तक मौका दिया जाने वाला है, लेकिन किसी इलाके में कभी जलजला आएगा, कभी तूफ़ान आएगा, कभी और कुछ सूरत हाल होगी और हज़ारों आदमी कभी ख़त्म हो जाएंगे, कभी सैकड़ों ख़त्म हो जाएंगे, ये सब सिलसिला तो चलता रहेगा। फरमाया कि अफसोस ऐसे बंदों पर जिनके पास अल्लाह का पैगाम लेकर कोई आता है तो उसका मजाक उड़ाते हैं। क्या ये इस पर गौर नहीं करते कि हमने कितनी नस्लों को ख़त्म कर दिया, कितनी आबादियां तहस नहस कर दी इन्हीं जरायम की वजह से, और फिर जो भी दुनिया से चले गए उन्हें आना है मेरे पास, मेरी अदालत में आना है, कोई भी छूटेगा नहीं, हर इंसान से पूछ होगी, इंसान ने जो भी अमल किया होगा छोटा या बड़ा, अच्छा या बुरा, उसके सामने आएगा, सब रिकॉर्ड किया जा रहा है, हर चीज़ महफूज। सूरह यासीन में ये बात पहले ही कह दी गई कि जो भी अमल कोई शख्स कर रहा है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है, वो एक रिकॉर्डर में महफूज कर दिया गया है, और फिर यही अमल पेश किया जाएगा, हर इंसान का अमल नामा उसके सामने लाया जाएगा। अब किस तरह लाया जाएगा, क्या उसकी शक्ल होगी और किस तरह वो रिकॉर्ड किया जा रहा है, बस समझने के लिए हमें समझ लेना चाहिए कि एक ज़माना था कि बस बड़े बड़े रजिस्टरों में चीज़ें रिकॉर्ड की जाती थी, फिर होते होते कैसेट में रिकॉर्ड होती थी, फिर सीडी में रिकॉर्ड होती थी, अब तो छोटी छोटी सिम में रिकॉर्ड होती है, और अब तो सूरत हाल ये है कि एक ज़र्रे से भी हज़ारवें दर्जे में छोटा सा जो सेल होता है उसमें रिकॉर्ड कर दी जाती है। ये हैरत अंगेज़ इंकशाफात हो रहे हैं जिससे मालूम हो गया कि अल्लाह ताला के यहाँ फरिश्तों का रिकॉर्ड तो ऐसा होगा कि बाल की एक नोक पर इंसान की पूरी ज़िंदगी का रिकॉर्ड होगा, और वो रिकॉर्ड उसके सामने जब पेश किया जाएगा तो जैसे कंप्यूटर के स्क्रीन पर वो चीज़ जो उसके सेल में है फैल कर सामने आती चली जाती है, बस इसी तरह पूरा अमल तस्वीरों के साथ इंसान के सामने दिखा दिया जाएगा, रख दिया जाएगा कि यह है तुम्हारा रिकॉर्ड, यह है तुम्हारी फाइल, यह है तुम्हारे बारे में मालूमात। अल्लाह ताला हम सबको इस दुनिया में भी इज़्ज़त अता फ़रमाए, आखिरत में भी इज़्ज़त और सुरखरुई नसीब फ़रमाए, हक़ की पहचान अता फ़रमाए, हक़ पर अमल नसीब फ़रमाए, हक़ का इत्तिबा अता फ़रमाए, और ज़ालिमों के मुकाबिल में खड़े होकर ये कहने की तौफीक अता फ़रमाए कि तुम ज़ालिम हो और ज़ुल्म नहीं चलेगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन।